तो हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय फर्स्ट व्लॉग। मैं हूँ आपका रेवन और आज मेरा पहला व्लॉग है। इससे पहले आपने कुछ इंस्टाग्राम रील्स में शायद मुझे देखा होगा। बाकी आज हम जा रहे हैं अपनी रेवन मतलब RC200 की सर्विस के लिए। और ये हमारे गोल्डी भाई की बाइक, वो हमारे वुल्फी। तो चलते हैं, थोड़ी देर में शुरू करते हैं आपको।
और अब हमारे छोटे उस्ताद जी चलाएंगे हमारी आरसी। क्या है, क्या देखो कम है, मेरी कम है भाई, तो हौली देखना भाई, ऐसा भागना। क्या बात है भाई, साउंड इस भाई की साउंड बुलाने का मजा भी आता है ना। मेरे को क्यों लग रहा है वो पुलिस वाला हमारे इंतजार में है। ऐसे हमारे पास पूरे कागज है। हम पहुंच चुके हैं KTM सोलन। हमारी बाइक सर्विसिंग के लिए लगी है, हो रही हमारी बाइक में। बाकी मिलते हैं आपको थोड़ी देर बाद। सर्विस करवाने के बाद इसकी वॉशिंग होगी, हम इसका टैंक फुल करवाएंगे और फिर चलेंगे वापसी, तो उसके बाद दिखाते हैं।